नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आज हमारे पास जो बोर्ड है यह है आपका 2.1 होम थिएटर की बोर्ड है दोस्तों। इसमें TDA7265 की 2 IC लगी हुई है, ठीक है दोस्तों। और ये 12012 से चलने वाली बोर्ड है, डुअल सप्लाई से चलने वाली बोर्ड है। ये 12012 की सप्लाई से चलता है, ठीक है दोस्तों। इसमें एक सबवूफर की आउटपुट है और 2 स्पीकर की आउटपुट है। ये इस तरफ आप देख सकते हैं, ये सबवूफर की आउटपुट है और स्पीकर 1 स्पीकर 2, ठीक है दोस्तों। और इसमें वॉल्यूम कंट्रोल डुअल चैनल की टेबल्स है और डुअल चैनल की इसमें वॉल्यूम कंट्रोल है, ठीक है। और साथ में सबवूफर के लिए बेस अलग से है जो सिंगल चैनल की है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 वोल्ट के लिए एक DC आउटपुट यहाँ पर लगी हुई है, 88305 ये लगी है। यहाँ से आप 5 वोल्ट DC आउटपुट ले सकते हैं। और ये है आपका ऑडियो इनपुट, ठीक है। ये ऑडियो इनपुट के लिए है, लेफ्ट राइट बीच में ग्राउंड है, ठीक है। ये वॉल्यूम कंट्रोल के लिए है, ठीक है। डुअल चैनल की वॉल्यूम कंट्रोल है इसमें। और साथ में इसमें टेबल्स भी दी हुई है, ठीक है। ये भी डुअल चैनल की टेबल्स दी हुई है। इसमें देख सकते हैं 2 प्रीसेट लगी हुई है फ्रीक्वेंसी सेट करने के लिए, ठीक है। ये बोर्ड जो है आप देख सकते हैं सैट्रॉन कंपनी की है, ये बहुत अच्छी क्वालिटी की बोर्ड है ये। और इसमें जो दोनों IC लगी हुई है वो TDA7265 की लगी हुई है, आप देख सकते हैं। इसमें ये जो वॉल्यूम कंट्रोल और बेस टेबल्स की कनेक्शन है ये मैंने पहले से ही लगा रखा है ताकि ज़्यादा लंबा ना हो वीडियो, ठीक है दोस्तों। इसमें कोई कनेक्शन नहीं आता है, पूरे कनेक्टर वाली है इसमें। आप इसमें कनेक्टर है तो आप कनेक्टर वायर इसमें लगा सकते हैं। ये बेस है, ये दोनों स्पीकर है। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये डुअल सप्लाई के कनेक्शन दिया हुआ है 12012, ठीक है। तो दोस्तों क्या करेंगे, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, हम जल्दी से इसमें एक ट्रांसफार्मर कनेक्ट कर लेंगे 12012 की। ये 5 एम्पियर से चलने वाली बोर्ड है, ये 12012 5 एम्पियर से आप चला सकते हैं इसको। बहुत अच्छी क्वालिटी के साउंड के लिए आपको इसमें 5 एम्पियर के ट्रांसफार्मर लगाने होंगे, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर ये आपकी ऑडियो इनपुट है। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, इसमें अपन 2 स्पीकर, एक सबवूफर और एक ट्रांसफार्मर इसमें लगा लेंगे, ठीक है। अपन क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें 6 इंच का सबवूफर बजा के देखेंगे। उसके बाद मेरे पास 8 इंच के सबवूफर भी है, उसको भी हम इसमें बजा कर इसके साउंड क्वालिटी को चेक कर लेंगे, ठीक है। और स्पीकर भी हम लगा लेंगे, नॉर्मल सा कोई सा भी स्पीकर लगा लेंगे, हमें तो बस इसके सबवूफर के साउंड चेक करना है, ठीक है दोस्तों। ये सैट्रॉन कंपनी की बोर्ड है, इस हीट सिंक भी इसमें काफ़ी अच्छी लगी हुई है। लेकिन दोस्तों आपको इसमें कूलिंग फैन लगाना पड़ेगा, नहीं तो ओवर हीट होकर ख़राब हो सकता है, क्योंकि ये 5 एम्पियर से चलने वाली बोर्ड है तो काफ़ी तेज़ी से गर्म होगी। इसके लिए हमें इसमें आपको जब भी इसको आप इसे किसी एम्पलीफायर या होम थिएटर में लगाए तो आप इसमें आप एक कूलिंग फैन ज़रूर लगाए या फिर एक्स्ट्रा हीट सिंक लगा ले। काफ़ी हेवी सा इसमें जो लगी हुई, इससे हेवी और हेवी हीट सिंक आपको लगाने होंगे, ठीक है। नहीं तो आप इसमें कूलिंग फैन भी लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे बीच में आप देख सकते हैं ये लो पास फिल्टर के लिए एक IC लगी हुई है 4558 की, ये लगी हुई है यहाँ पे लो पास फिल्टर के लिए, ठीक है, जो कि ये सबवूफर को चलाता है, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक ट्रांसफार्मर ले लेते हैं 12012 की। ये हमारी 12012 की ट्रांसफार्मर, तो 0 को हम क्या करेंगे बीच में लगा देंगे। ये इसकी 0 है तो यहाँ पे अपन बीच में 0 लगा देंगे। और यहाँ पर हम लगा लेंगे 12, एक और 12 को भी हम यहाँ पर लगा देंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों ये हमारे 6 इंच के सबवूफर स्पीकर है। ये आप देख सकते हैं एपेक्स कंपनी की है, 60 वाट मैक्सिमम 60 वाट है ये, और नॉर्मल 40 वाट, ठीक है। एपेक्स का ओरिजिनल सबवूफर है। सबसे पहले हम 6 इंची को बचा के देखेंगे, उसके बाद हम बजाएंगे 8 इंची। तो सबवूफर को हम कनेक्ट कर लेते हैं। सबवूफर हम लगा लेंगे यहाँ पर, ये सबवूफर की आउटपुट है तो हम यहाँ पर लगा लेंगे सबवूफर को। ये हमने सबवूफर यहाँ पे लगा दिए हैं। इस बोर्ड में हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा, सब कुछ कंप्लीट है, ठीक है। वॉल्यूम कंट्रोल हमने पहले ही लगा दिए थे। अब स्पीकर के वायर जोड़ के हम इसको प्ले कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसमें लगा लेते हैं 2 स्पीकर दोस्तों, उसके बाद हम इसको प्ले करते हैं और इसकी साउंड क्वालिटी को भी सुन लेते हैं। और हम इसकी ऑडियो वायर को भी लगा लेंगे, ठीक है। जो ऑडियो इनपुट के वायर है उसको भी हम लगा लेंगे। तो मेरे पास ये देख सकते हैं ऑडियो केबल है, ठीक है। ऑडियो केबल को हम लगा लेते हैं लेफ़्ट राइट, और ये ग्राउंड
इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं। ठीक है, ये हमने ऑडियो केबल को भी लगा दिया, लेफ़्ट राइट या और आपकी ग्राउंड लगा दिए। ठीक है दोस्तों, अब हम इसमें लगा लेंगे 2 स्पीकर, फिर हम इसको प्ले करके इसके साउंड को चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अब हम इसमें लगा लेते हैं स्पीकर, 2 स्पीकर लगा लेते हैं। ठीक है, एक स्पीकर के वायर अपन यहाँ लगा लेंगे स्पीकर 1 पर, एक स्पीकर के वायर हमने लगा दिए। अब हम दूसरे स्पीकर के वायर को भी लगा लेते हैं। दोनों स्पीकर लग गए और एक सबवूफर भी इसमें लगा दिए। ठीक है, और ट्रांसफार्मर भी लगा दिए हमने, 12012 की ट्रांसफार्मर लगा दिए। हम इसको प्ले करके इसके साउंड चेक करेंगे। हमारा जो होम थिएटर की बोर्ड है TDA7265 की जो बोर्ड है, इसको अब हम प्ले करके इसकी साउंड क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सब कुछ कंप्लीट है। तो अब हम इसको प्ले करने के लिए हम ले लेते हैं अपना मोबाइल। तो ठीक है दोस्तों, मैंने इसमें लाइट का कनेक्शन लगा दिए। अब मैं इसको प्ले करता हूँ। ठीक है, मोबाइल को यहाँ रख देते हैं। ठीक है, ये देखिए, ये 6 इंची का सबवूफर है। ठीक है, और मैंने स्पीकर जो लगाया है वो 8 इंची के 2 स्पीकर लगाए हैं। ठीक है, ये देख सकते हैं, ये 6 इंची का सबवूफर है। ठीक है, और इसके बेस आप सुन सकते हैं। इंची का बज रहा है। ठीक है, इसके बाद हम क्या करते हैं दोस्तों, इसको किसी स्पीकर बॉक्स में रखते हैं, उसके बाद साउंड सही समझ में आएगा। हम ले लेते हैं एक स्पीकर बॉक्स। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, मैंने जो अपना 6 इंच का सबवूफर है इसको मैंने एक कैबिनेट में लगा दिए। ठीक है, अब दोबारा इसको प्ले करते हैं। ये देख सकते हैं, इसकी बेस है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं दोस्तों, हम इसमें लगा लेते हैं 8 इंची का सबवूफर, उसके भी साउंड हम चेक कर लेते हैं। ठीक है, ये ट्रांसफार्मर लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं TDA7265 की होम थिएटर की बोर्ड है, ये 2.1। ठीक है, आप देख सकते हैं इसके बेस की जो क्वालिटी है वो साफ दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो अब हम इसमें 8 इंची का सबवूफर लगा लेते हैं। ये देख सकते हैं, ये 8 इंची के 2 स्पीकर लगी हुई है। ठीक है, और इसमें 2 डोम ट्विटर भी लगी हुई है। ठीक है, ये 8 इंची का स्पीकर बॉक्स है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये 8 इंची का सबवूफर इंटोन कंपनी की है ये, और ये 200 वाट की है, 4 ओम्स 200 वाट की है ये, 8 इंची का है ये। अब हम इसको प्ले करके इसकी बेस को चेक करते हैं। ठीक है, तो हम इसको दोबारा प्ले करते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, अब हम इस पे 8 इंची के सबवूफर बजा रहे हैं और साथ में 2 8 इंची के स्पीकर भी बज रहा है। ठीक है, दोस्तों अब हम क्या करते हैं, हमारा ये जो सबवूफर है इसको हम किसी स्पीकर बॉक्स में लगा लेते हैं। उसके बाद हम इसे 2 बार प्ले करके इसके साउंड क्वालिटी को एक बार फिर से चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा जो सबवूफर है 8 इंची वाली सबवूफर, इसको हमने एक स्पीकर बॉक्स में लगा दिए। ठीक है,
अब इसको हम दोबारा प्ले करके इसके साउंड को चेक करते, ठीक है। आप देख सकते हैं इसके साउंड क्वालिटी बहुत शानदार आ रहा है। थोड़ा वॉल्यूम तेज करते। देख सकते हैं दोस्तों इस बोर्ड का जो TDA7265 वाली जो बोर्ड है, इसके साउंड और बेस की क्वालिटी बहुत शानदार है दोस्तों, ठीक है। ये सैट्रॉन कंपनी की है और ये कंप्लीट बोर्ड आता है। इसको आप होम थिएटर या सबवूफर वाली मशीन में लगा सकते हैं आराम से। बहुत शानदार साउंड क्वालिटी है। मैंने आपको इसमें 6 इंच से लेकर 8 इंच तक के सबवूफर बजा के दिखाया दोस्तों। 2.1 का है ये। इसमें दोनों जो आईसी लगी है वो TDA7265 की है। इसमें 2 स्पीकर के साथ साथ ये एक सबवूफर के आउटपुट पे है और ये 5 एम्पियर 12012 से चलने वाली बोर्ड है, ठीक है ना दोस्तों। इसमें मैंने 6 इंची और 8 इंची दोनों सबवूफर बजा के देख लिए। शानदार क्वालिटी है। इस बोर्ड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, अमेज़न पे आराम से मिल जाएगा। ये बोर्ड की क्वालिटी बहुत शानदार है। लेकिन दोस्तों जो मैंने पहले बताया था, आपको इसमें साथ में या तो कूलिंग फैन लगाना पड़ेगा या फिर आपको इसमें कोई सा एक्स्ट्रा हीट सिंक लगाने होंगे, नहीं तो ये ओवर हीट होकर ख़राब हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आप वीडियो के इस चैनल पे पहली बार देख रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। थैंक यू।